कार्डियक साइकिल के इस छोटे से टॉपिक में बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है कि हार्ट साउंड्स कब कब प्रोड्यूस होते हैं। पहला हार्ट साउंड होता है लव और दूसरा हार्ट साउंड होता है डब। पहला हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है जब हमारे पास एवी वॉल्व क्लोज हो जाते हैं, यानी कि आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, यानी कि ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व। दूसरा हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है जब एसएलवी वॉल्व्स यानी कि सेमी लूनर वॉल्व्स क्लोज होते हैं, यानी कि दोनों हार्ट साउंड किसी न किसी वॉल्व के बंद होने की वजह से होते हैं। पहला हार्ट साउंड लव जो है वो लो पिच का होता है और ज्यादा ड्यूरेशन के लिए होता है और ये बहुत ज्यादा लाउड नहीं होता है। जो सेकंड हार्ट साउंड है यानी कि डब, वो हायर पिच का होता है, लाउड होता है लेकिन शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए होता है। सो आई होप आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आया होगा।